हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं अपने चैनल पर लेके आऊँ एक ऐसी वीडियो जिसके अंदर हम बात करने जा रहे हैं पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि है 40 to 45,000 के अंदर का। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं हम अपने फर्स्ट कंपोनेंट की तरफ से, जो कि है हमारा 10th Gen i5 10400F, जिसके अंदर हमको मिलती है 6 कोर 12 थ्रेड और इसकी मैक्स बूट फ्रिक्वेंसी है वो है 4.3 गीगाहर्ट्ज़, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और ये आपको हेल्प करेंगी स्ट्रीमिंग, एडिटिंग, किसी भी काम के लिए आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, जो कि बहुत ही अच्छा ये प्रोसेसर है मेरी तरफ से। और 14,600 रुपये में तो भाई साहब एक बहुत ही गजब का पैकेज आपको डिलीवर करता है। प्रोसेसर आपको आराम से नेहरू पैलेस में 13,500 रुपये मिल जाएगा। तो चलिए हम अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा मदरबोर्ड। मदरबोर्ड को देख लेते हैं। मदरबोर्ड हमने लिया है गीगाबाइट H410। एक डिसेंट मदरबोर्ड है जो कि आपके CPU को आराम से चलवा देगा, और आपका जो CPU है वो ओवरक्लॉक नहीं हो सकता है, इसलिए ये एक डिसेंट साइज मदरबोर्ड आप यूज़ कर, ज़्यादा कुछ हाई फाई पे ना जाएं। और काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। आपको ये आराम से 6,000 के अंदर मिल जाएगा अगर आप नेहरू पैलेस जाएंगे तो। वैसे आपको 6,790 रुपये का है। तो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा रैम है, जो कि हमने क्रूशियल की बैलिस्टिक्स यूज़ करी है, जो कि है 8 GB की 2 मॉड्यूल हम यूज़ कर रहे हैं, और 266 मेगाहर्ट्ज़, जो कि एक इंटेल के लिए काफ़ी अच्छी रैम है। तो काफ़ी सही रैम है को 4,500 रुपये में आराम से आपको मिल जाएगी, जो कि एक बहुत ही अच्छी डील है। और हम अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा ग्राफिक कार्ड। भाई ग्राफिक कार्ड हमारा जो है वो है गैलेक्स का GTX 1650, जो कि GDDR6 वाला ही लेना, 5 वाला मत लेना। 4 GB वाला वेरिएंट है, काफ़ी अच्छा है। आपको ये 12,999 रुपये का मिल जाएगा इस पर अगर आप नेहरू पैलेस से लेते हैं तो ये आपको 10,000 11,000 के आसपास का भी मिल जाएगा। अब जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो हमारा SSD है, जो कि है 240 GB की ही लेना, इससे कम मत लेना। काफ़ी अच्छी SSD है, और ये आपके बिल्ड में स्नैपीनेस लाने में काफ़ी हेल्प करेगी, और बिल्ड आपका बूट टाइम काफ़ी अच्छा कर देगी। और काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये आपको लगानी चाहिए आपके सिस्टम में। 2,500-3,000 रुपये के चक्कर में आप अगर बिल्ड में थोड़ा बहुत दिक्कत नहीं होनी चाहिए। काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये भी आपको यूज़ करनी चाहिए। नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा कैबिनेट, जो कि है एंटीस्पोर्ट आइस 200 TG, जो कि बहुत ही अच्छा है कैबिनेट है। 2,500 की रेंज में इसके अंदर आपको फ्रंट से इतना अच्छा आपको देखने को मिलता है। मैश है और बहुत ही अच्छा है एयर के लिए। एयर इनटेक और आउटटेक बहुत ही अच्छा होता है, आपको बहुत ही अच्छी चीज़ मिलती है। देखिए सामने से कितना अच्छा मैश है, और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन भी है। अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा पावर सप्लाई। पावर सप्लाई लिए हैं हमने एंटेक एटम B450। आप चाहें तो कॉर्सेर VS450 का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है, इससे ज़्यादा अच्छी पावर सप्लाई है। पर मैं आपको अभी वो मिलेगी नहीं, क्योंकि वो थोड़ा आउट ऑफ स्टॉक ही रहती है। काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है, इसलिए जल्दी बिक जाती है। तो हमने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा WD की 1 TB की हार्ड डिस्क। और ये हमारा लास्ट कंपोनेंट है जो कि हम इसमें डालेंगे, और ये है हमारा 1 TB की हार्ड डिस्क हम यूज़ कर रहे हैं। और ये काफ़ी अच्छी हार्ड डिस्क है, आपको स्टोरेज एक्सपेंड करने के काफ़ी अच्छी काम आएगी। इन सब चीज़ें जितने भी हमने कंपोनेंट यूज़ किए हैं, इन सब कंपोनेंट का अगर हम अमेजोन पे प्राइस देखें तो ये है 50,000 का आपको ये पूरा पड़ता है। लेकिन अगर आप ये नेहरू पैलेस से लेते हैं तो आपको 40 से 45,000 के अंदर आराम से आपको मिल जाए। आपको अपना फाइनल बिल्ड कुछ इस तरह का दिखाई देने वाला है। तो हम दिखाते हैं उस बिल्ड को। Hold me close till I get up.